नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल हिंदी मेडिकल में। आज फिर एक नए हेल्पफुल वीडियो के साथ मैं सोनू ठाकुर उपस्थित हूँ। आज हम बात करेंगे खांसी कैसे ठीक करें। जब से कोरोना की दूसरी लहर आई तब से लोग खांसी की समस्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। बलगम कफ काफ़ी ज़्यादा जम गए हैं, सर्दी हो जा रहा है, काफ़ी ज़्यादा समस्या आ रही है। तो आज हम इस वीडियो में आपको दिखाएंगे गांव पे जो जैसे लोग अपना काढ़ा बनाते हैं उन्हें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो आप शहर पे वो चीज़ें बना सकते हैं। अपने घरेलू चीज़ों का इस्तेमाल कर काफ़ी बेस्ट काढ़ा बनता है। काफ़ी ज़्यादा लोग गाँव के इस्तेमाल करते हैं, उन्हें काफ़ी ज़्यादा आराम भी मिलता है। तो आप भी इसका इस्तेमाल कर एक दिन में ही आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिल जाएगा। एक हफ्ते में पूरी तरह आपका बलगम शरीर से बाहर निकल जाएगा और एक दिन में ही आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। बनाने के लिए 5 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, वो भी देसी। जैसे आपको पहले काली मिर्च, अदरक, लौंग, तुलसी के पत्ते और मधु अगर देसी मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो आप डाबर का भी मधु ले सकते हैं। इन 5 चीज़ों को ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी और काफ़ी अच्छा इससे काढ़ा बनता है। एकदम घरेलू बनेगा, कोई इसमें केमिकल यूज नहीं होगा। पहले दोस्तों हमें काली मिर्च को लेना है और उसे किसी छोटी सी ओखली, अगर मिक्सी में तो पीसेगा नहीं इतना छोटा, तो ओखली में इसे छोटी सी ओखली आता है उसमें पीसने वाला, उसमें लेके एकदम पाउडर की तरह पीस लेना है। एकदम इसको पाउडर बना देना है, क्योंकि पाउडर आता है तो पानी में जल्दी घुलता है। खड़ा खड़ा रहता है तो पानी में घुल नहीं पाता है, समय लगता है। तो इसे पूरी तरह पीस के एक जगह कर ले। उसके बाद आप अदरक को भी बारीक एकदम पेस्ट बना ले। अदरक को भी पेस्ट बनाना, ये भी पानी में जल्दी घुलेगा। सबसे बड़ी वजह तो पानी में जल्दी घुलने के लिए, अगर ऐसे आप खड़ा डालते हैं तो पानी में नहीं घुल पाता है और टाइम लग जाता है, नहीं हो पाता है ऐसे। तो इसलिए इसे भी आप पेस्ट बना ले, तब ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर पेस्ट बन जाएगा तो पानी में जल्दी से घुलेगा। इन 2 चीज़ों को पी देना और सब चीज़ ऐसे ही साबुत ही रहेगा। और उसके बाद आपको अपने गैस का आपको स्विच ऑन करना है और उस पर पैन रख देना है। पैन को 30 सेकंड तक गर्म होने देना है और उसके बाद इसमें आप 5 चीज़ों को धीरे धीरे डालेंगे। जैसे आप पहले काली मिर्च डाल लिए, उसके बाद लौंग डाल देंगे आप। लौंग डालने के बाद आप अदरक डाल देंगे। उसके बाद आप अदरक, यानी 4 चीज़ों को डाल देना, बस शहद छोड़ा के आप इन 4 चीज़ों को डाल दें, काफ़ी बेस्ट रहेगा। इन चीज़ों को डाल दें और 30 सेकंड तक भूनते रहें इसे। 30 सेकंड पैन गरम करना है, फिर इसे 30 सेकंड तक भूनते रहें। धीरे धीरे भूनते रहें, धीरे धीरे हाथों से। अगर पूरी तरह जब लग जाए कि 30 सेकंड तक भून गया है तो इसमें आप 2 गिलास पानी, 2 गिलास नहीं 2 कप पानी इसमें डाल लें। 2 कप इसमें पानी मिला लें। जो जितना मिश्रण है उसमें 2 ही कप, ज़्यादा डाल देंगे तो उतना बेटर नहीं रहेगा। तो इसमें 2 ही कप, जितना हम लिए कम कम लिए इसलिए इसमें 2 ही कप पड़ेंगे। अगर ज़्यादा लेंगे तो उतना अच्छा काम नहीं करेगा। जितनी कम मात्रा उतना बढ़िया काम करेगा, ज़्यादा आपको राहत देगा खांसी कफ बलगम से ये। और इसे जब 2 कप पानी डाल के इसे 5-7 मिनट तक काफ़ी अच्छी तरह से इसे पानी में गर्म करते रहना है। एकदम खौलाते रहना, जब तक ये पूरी तरह पानी में खोल ना जाए तब तक इसे ना ही उतारे। आप 5-7 मिनट तक इसे मिलाते रहें और खौलाते रहें। अच्छी तरह से खोलने लगे, पूरा भाप देने लगे। जब देख ले कि जब अच्छी तरह से खोलने लगे तब इसे आप गैस ऑफ कर दें उस समय। और आप गैस ऑफ करके इसे एक बड़े से गिलास में, जिसमें बड़ा सा गिलास हो, उसमें चाहे छन्नी के माध्यम से, जैसे छानना जब होता है उसके से आप इसे छान लें। अच्छी तरह से इसे छान लें, जैसे इसके जो साबुत बचे हैं वो हट जाए, क्योंकि और जो जितना मिश्रण होगा पानी में मिश्रण हो चुका है। अब जो बचा है उसे अलग हटा लें, इसे बाहर निकाल दें। जब अच्छी तरह छान लें, छानने के बाद इसे आप इसमें 2 चम्मच मधु डालें। अच्छी तरह से 2 चम्मच इसमें मधु डालें आप इसमें। और मधु डालने के बाद आप इसे अच्छी तरह से मिला लें। मधु पूरी तरह इसमें डाल लें और इसको फिर अच्छे हल्के हाथों से मिला लें। आप पूरा तरह इसे मिला दें। मिलाने के बाद अब आपका काढ़ा तैयार हो गया। काफ़ी अच्छा काढ़ा, ये गांव पे बनता है, काफ़ी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा आता है। अब आपका काढ़ा पूरी तरह तैयार है, आप इसका सेवन कर सकते हैं और काफ़ी बेस्ट आता है। गांव का बना हुआ काढ़ा है, काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा भी करेगा यह। आप रेगुलर इसका 3-4 दिन इस्तेमाल करें, आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। 1 हफ्ते इस्तेमाल करें, आपका काढ़ा पूरी तरह ठीक हो जाएगा। आपका सर्दी खांसी बलगम सब ठीक हो जाएगा। आप इसे लगातार इस्तेमाल 1 हफ्ते करें, देखिए आपको पहले दिन से ही ज़्यादा फ़ायदा मिलने लगेगा।